बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। है जी, अब जिस परिंदे का मैं शौक करवा रहा हूँ ये चूही फ़ीमेल है, चूहा ब्रीड, जो कि अपनी असली हालत में कलर है। ये अभी बिल्कुल यंग पट्टी है, आगे चल के ये मुकम्मल कलर जो है ना अपने बनाते हैं। ये इसके पर, इसका भी ये 10वां पर निकल रहा है, अभी छोटा है। तो बाकी बार आपको शो करवाता हूँ मैं। इसका कुंदा जी, दूसरी साइड के पर है जी, दूसरी साइड का भी 10वां पर गिरा हुआ है। बीच में से भी पर इसने क्रीच में डाले हुए हैं। पंजों का शौक करवाता हूँ मैं आपको इसका। मैं इसको अब छोड़ के आपको दिखाता हूँ। ये ले जी, ये बिल्कुल अभी 10 पर की पट्टी हुई है, बहुत आगे से हसीन हो जाते हैं गहरे होके। इसका चोंच और मोरा देखें आप, माशाल्लाह काफ़ी लंबा है।